नमस्ते सर, मैं भीमसेन राणा पित्ती ऑटो सैमसंग स्मार्ट प्लाजा बीकानेर से एससीसी। सर आज हम बात करेंगे सैमसंग के नए डीसी लाइनअप 2021 के बारे में। जैसा कि आपको पता है सैमसंग अपने इनोवेशंस के लिए जाना जाता है और सैमसंग हर साल कुछ नया और यूनिक फीचर्स लेके आते हैं। तो आज हम बात करेंगे सैमसंग डीसी के 2021 के नए लाइनअप में इलाइट यूएसपीज़ के बारे में। तो इलाइट यूएसपीज़ में क्या है, सबसे पहले बात करेंगे ई की। तो ई में आपको मिलता है एक्स्ट्रा स्टोरेज। तो एक्स्ट्रा स्टोरेज में इस बार हमने आपको जो है वो नया फ्रेश रूम दिया है, 2 की जगह 3 सेल्फ्स दी है और बड़ा वेज बॉक्स दिया है। फ्रेश मैक्स को भी थोड़ा और बेहतर किया है और इस बार आपको फ्लैट टेबल स्टैंड मिलता है। उसके बाद में अगर अपन बात करें लेटेस्ट इनोवेशन की, जो कि इलाइट के एल में आता है, जो एल स्टैंड्स फॉर द लेटेस्ट इनोवेशन। तो इसकी बात करें तो लेटेस्ट इनोवेशन में आपको मिलता है इसमें 5 बेनिफिट्स ऑफ डिजिटच कूल। तो 5 बेनिफिट्स ऑफ डिजिटच कूल के बारे में बात करें तो पहला बेनिफिट आपको मिलता है डिजिटल टेम्परेचर सेटिंग्स। डिजिटल टेम्परेचर सेटिंग्स में आप जो है वो फ्रिज को बिना खोले ही आप जो है फ्रिज की टेम्परेचर को आप जो है वो चेंज कर सकते हैं 3 डिग्री से लेकर 60 डिग्री के बीच में। उसी प्रकार फ्रिज को बिना डोर खोले जो है आप इसको डिफ्रॉस्ट भी कर सकते हैं। इसमें आपको इलेक्ट्रिक डिफ्रॉस्ट दिया है, तो आप डिफ्रॉस्ट की प्रोसेसिंग को बीच में रोक भी सकते हैं इसके दौरान। और उसके बाद में अगर इसी के तीसरे बेनिफिट की बात करें तो इसमें एक पावर कूल मोड भी दिया है, जिसे आप 3 सेकंड तक अगर प्रेस करते हैं तो आपको 53% फास्टर आइस मेकिंग और 33% फास्टर कूलिंग आपको मिलेगी। उसके बाद में इसके चौथे पॉइंट की बात करें तो चौथा पॉइंट है इसका ब्लैकआउट नोटिफिकेशन, जो कि पावर कट के टाइमिंग में अगर आपका फ्रिज 9 डिग्री से ऊपर चला जाता है या 9 डिग्री के आसपास चला जाता है तो ये आपको नोटिफाई कराता है कि इसमें जो है टेम्परेचर जो है वो बहुत ज़्यादा हो गया है या स्पेसिफाइड कोई भी इसमें आपका जो आइटम है वो ख़राब होने वाला है। तो ये जो है नोटिफाई करता है और उसके बाद में जैसे ही पावर आता है तो इसमें एक प्रोसेस स्टार्ट होती है जिसका नाम है ऑटो एक्सप्रेस कूलिंग, जिसमें ये टेम्परेचर के जो इसका जो फ्रिज का जो टेम्परेचर है उसको ये बिल्कुल सामान्य कर देता है। उसके बाद में अगर अपन बात करें इलाइट के आई की, तो इसमें आपको मिलते हैं इम्प्रेसिव डिज़ाइन। तो इम्प्रेसिव डिज़ाइन में इस बार सैमसंग ने जो है वो 8 प्रकार के पैटर्न दिए हैं सुंदर व आकर्षक कलर्स के साथ में। उसके बाद में अपन बात करें इलाइट के टी की, तो टी में आपको मिलती है ट्रस्टेड टेक्नोलॉजी, जो कि आप जानते हैं जिसका नाम है कर्ड माइस्ट्रो टेक्नोलॉजी। तो कर्ड माइस्ट्रो टेक्नोलॉजी में आपको एक कंटेनर मिलता है जिसमें आप 1 किलो तक जो दही है वो आप जमा सकते हैं। आपका जो दही है वो अगर आप सॉफ्ट दही चाहते हैं तो 6.5 घंटे में जम जाएगा और अगर आपको थिक दही चाहिए तो 7.5 घंटे में जम जाएगा। और जैसे ही आपका दही जम जाता है तो सर्व का आइकन ऑन हो जाता है और आप इसे 72 घंटे तक यूज़ में ले सकते हैं। और उसके बाद में अपन अगर बात करें लास्ट ई की, तो इसमें आपको अदर जो एग्जिस्टिंग फीचर्स हैं वो मिलेंगे, जैसा कि पहले अपने इसमें मिल रहा है, हमें DIT टेक्नोलॉजी मिल रही है और सेफ क्लीन बैक मिल रहा है, ठीक है। और जो नॉर्मल बेस ड्रोवर है वो भी आपको मिल रहा है और एंटी फंगल गैस्केट मिल रही है। तो ये थे इलाइट फीचर्स। थैंक यू।